मैं आपको भाई देवेंद्र मोटर से, ये गाड़ी है अल्टो K10। तो इसकी गाड़ी में गूंज है बहुत ज़्यादा, 40 की में लग रहा है बैन तो चक्की चल रही है बहुत ज़्यादा। तो अब मैं इसे खोल रहे हैं, तो आपको दिखाता हूँ। इसके अभी दो ढाटे में बैरिंग में दिक्कत है, इसको मैं दिखाता हूँ आपके। ये आप खुलवा रहा हूँ इसके, ये इनके अंदर आवाज़ है। तो ये इधर का ये देख रहे हो आप, आवाज़ आ रही होगी। तो इसे अभी खुलवाते हैं, खोल के देखते हैं क्या है। ये इस साइड का भी आप खुलवा रहा हूँ, तो खोल के फिर दिखाता हूँ आपको किस चीज़ की आवाज़ है इसकी। ये देखो फ्रेंड्स, ये देख रहे हो आप प्ले, ये प्ले नीचे का थोड़ा सा और साफ तरह क्लियर आना चाहिए। ये प्ले आ रही है ना, ये प्ले नहीं आनी चाहिए। प्ले बैरिंग इसका आवाज़ कर रहा है। इसको हम घुमा के देखते हैं, आ रही आवाज़, हल्की आवाज़ है इसके अंदर। इधर ये इसको दिखाओ, ये देख रहे फ्रेंड्स, ये जो प्ले है ना, ये वाली प्ले ऐसे दिखाओ, ये वाली प्ले ना, ये वाली प्ले इसकी बैरिंग कटे हुए हैं इसके। तो अभी इसको हम देखते हैं, इसका हाथ खोल के। इसके अंदर भी आवाज़ है, तो बैरिंग हमारे दोनों का आवाज़ है। तो हम इसको अब दोनों बैरिंगों को इसको खोल के देखते हैं। इसके बैरिंग ठुकवाने पड़ेंगे दोनों के। तो ये प्ले इसलिए हमारी गाड़ी में गूंज थी। ये प्ले आपको ऐसे दिख रही है, देखो दिखाओ जैसे यहाँ देख रहे हैं फ्रेंड्स। ये जो प्ले है ना, ये प्ले की वजह से इस गाड़ी के अंदर गूंज है। तो इसका भी हम बैरिंग खोलते हैं। बैरिंग खोलने के बाद इसके हब चेक करते हैं, नहीं तो इसके बैरिंग डाल के इस गाड़ी को फिट करते हैं। हमारी गाड़ी का साउंड ख़त्म हो जाएगा। तो आइए इसके बैरिंग ठुकवाते हैं। तब तक के लिए वीडियो में पॉज कर रहा हूँ। ये देखो, हमने इसकी नई बैरिंग डलवा दी, चैन 1 नई बैरिंग डलवा दी है इसकी चैन 1। अब इसके अंदर बिल्कुल भी प्ले नहीं है, इसे हम घुमा के देखते हैं। बिल्कुल हमारे स्मूथ हो गए। इधर दिखाओ दूसरा, ये आप देख सकते हो, नया बैरिंग चाहो तो उसे नया डलवा दिया है। अब हमारे इसके अंदर जो प्ले आ रही थी ना, बिल्कुल भी प्ले नहीं है। तो अब इसको हम घुमा के देखते हैं, बिल्कुल भी आवाज़ नहीं है इसकी। अब हमारी गाड़ी स्मूथ हो गई है। तो अभी हम इनको फिट करते हैं। फिट करने के बाद ये इसके पुराने बैरिंग हैं, ये देख सकते हो आप, ये इसके पुराने बैरिंग हैं दोनों। ये आवाज़ आ रही होगी आपको, ये टूटा हुआ है। तो ये बैरिंग डलवाते हैं, फिट करते हैं। बैरिंग डलवाने के बाद तो फिट करके मैं आपको दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स, हम ये फिटिंग कर रहे हैं इसके हब। तो फिट करने के बाद अब आपको दिखाते हैं कि ये फिटिंग चल रही है। बैरिंग ठुकवा के ऊपर हाय फ्रेंड्स, ये हमारी गाड़ी अल्टो K10 है। ये अल्टो K10 के हमने बैरिंग, फ्रंट व्हील बैरिंग डाले हैं। इसके अंदर गूंज से बहुत ज़्यादा बैरिंग टूटे निकले इसके। तो अब हमने इसकी फ़िटिंग कर दी, आपको दिखाया था भी। इसको फिटिंग करने के बाद अब इसकी ट्राई मार रहे हैं, देख सकते हो आप। तो अब हमारी आवाज़ जो हमारी शोर था हमारी गाड़ी के अंदर, गूंज टाइप में जिसे कहते हैं नॉकिंग, तो उसको हम चेक करते हैं। ये हमारी गाड़ी गई 40। ये फ्रेंड्स, हमारी गाड़ी बिल्कुल साउंड लेस हो गई है। तो गाड़ी में मज़ा आ गया, बहुत ज़्यादा साउंड था, अब बिल्कुल ख़त्म हो गया है। तो ठीक है फ्रेंड्स, आपको सभी को हार्दिक दीपावली की शुभकामनाएं देवेंद्र भाई की तरफ से। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ, नेक्स्ट वीडियो के साथ। इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, और कोई कमी हो तो कमेंट करें भाई जी, उसे सुधारने की कोशिश करेंगे। ठीक है भाई जी, जय हिंद, जय भारत।